ये एक इंजीनियरिंग चमत्कार है जो एफिल टावर की ऊंचाई से 35 मीटर अधिक ऊंचा है। ये परियोजना रेलवे के अतिरिक्त और लाभ भी प्रदान करती है, क्योंकि इसमें 73 गांवों में 1,47,000 लोगों को जोड़ने वाली 262 किलोमीटर की सहायक सड़कों का भी निर्माण शामिल है। ये उन क्षेत्रों की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के अलावा कनेक्टिविटी को बढ़ावा देगा। ये विशाल परियोजना भारतीय उपमहाद्वीप पर शुरू की गई सबसे कठिन रेल परियोजनाओं में से एक है।